ड्राई कफ में और वेट कफ में कौन से कफ सिरप देते हैं, आ ही जाते हैं 30 सेकंड में। ड्राई कफ यानी कि इसमें म्यूकस नहीं बनता है, तो इसमें देंगे अपन एक कफ सप्रेजेंट, जिसका मेन ड्रग आता है डेक्सोमेथार्फिन, जो कि एक कफ सप्रेजेंट रहता है। इसके साथ आता है क्लोरफिनरामिन, जो कि एक एंटी एलर्जिक ड्रग रहता है, और इसके साथ आता है फिनाइलफेरिन, जो कि एक डिकंजेस्टेंट ड्रग रहता है। इसके बाद बात करते हैं अपन वेट कफ की, जिसमें म्यूकस बनता है, तो इसमें अपन देंगे म्यूकोलाइटिक। इसका मेन ड्रग आता है एम्ब्रोक्सोल, जो कि एक म्यूकोलाइटिक ड्रग रहता है। इसके साथ आता है गुआफिनेंसिन, जो कि एक एक्सपेक्टोरेंट ड्रग आता है, और इसके साथ आता है लेवोसाल्बुटामोल, जो कि एक ब्रोंकोडायलेटर ड्रग रहता है। और इनका कॉम्बिनेशन आपको किसी भी नॉर्मल मेडिकल स्टोर पर साइरप इजीली मिल जाएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए फॉलो करें। धन्यवाद।